दोहा एवं चौपाई। दूसरा तीन पै जय छिन चंद ज्योतिराका निस आवत, जलमय मिलकै नभ अवनी लव तान तनावत, हो तो मुकुरमय सबय तबय उज्ज्वल इक ओभा, तन मन नयन जुड़ात देख सुंदर सो शोभा, सो को कवि जो छवि कई सकै ता छन जमुना नीर की, मिल अवनी और अंबर रहत छवि इक सी नभ तीर की। प्रस्तुत पद्यांश काव्यांजलि के यमुना छवि नामक शीर्षक से लिया गया है। इसके रचयिता युग स्रष्टा युग निर्माता भारतेंद्र बाबू हरिश्चंद्र जी हैं। प्रस्तुत प्रसंग में कवि ने यमुना के जल में पड़ने वाली चांदनी का वर्णन करता हुआ कहता है। प्रस्तुत प्रसंग में कवि ने यमुना के जल में पड़ने वाली चांदनी की शोभा का वर्णन करता हुआ कहता है कि जिस तेहि पै जेहि चंद्र ज्योति राका निस आवत। कब यमुना के जल में पड़ने वाली चांदनी की शोभा का वर्णन करता हुआ कहता है कि जस राका निस, ज्योति माने ज्योति, राका मान निस, निस माने रात, राका माने पूर्णिमा। जिस समय पूर्णिमा की रात में यमुना के जल में चांदनी फैल जाती है, तेहि पर जेहि छिन चंद ज्योतिराका निस आवत। जिस समय जेहि छिन माने जिस समय, जिस क्षण, राकानिस पूर्णिमा की रात, जिस समय पूर्णिमा की रात में यमुना के जल में चांदनी फैल जाती है। क्या फैल जाती है? चांदनी, चंद्रमा की चांदनी फैल जाती। जिस समय पूर्णिमा की रात में यमुना के जल में चांदनी फैल जाती है, उस समय जल में मिलकर नभ अवनी लव तान तनावत। नभ माने आकाश, अवनी माने पृथ्वी, तान माने तंबू, तनावत माने तनावत। जिस समय पूर्णिमा की रात में यमुना के जल में चांदनी फैल जाती है, उस समय जलमय मिलकर, उस समय यमुना के जल से मिलकर आकाश और पृथ्वी के बीच में एक तंबू सा तान देती है। जलमय मिलकर नभ अवनी लव तान तनावत। तान माने तंबू, तनावत माने तनावत। उस समय यमुना के जल से मिलकर आकाश और पृथ्वी के बीच में एक तंबू सा तान देती है। हो तो मुकुरमय सबय तबय उज्ज्वल इक ओभा। उस समय यमुना के नीले जल की शोभा, उस समय हो तो मुकुरमय सबय तबय उज्ज्वल इक ओभा, उस समय यमुना के नीले जल की शोभा एक उज्ज्वल दर्पण के समान हो जाती है। मुकुर, मुकुर माने दर्पण, उज्ज्वल माने उज्ज्वल। उस समय यमुना के जल की, यमुना के नीले जल की शोभा एक उज्ज्वल दर्पण के समान हो जाती है। तन मन नयन जुड़ात देख सुंदर सो शोभा। जिसकी सुंदरता को देखकर तन मन और आंखें शीतल हो जाती हैं,
जुड़ा जाती हैं, शीतल हो जाती हैं, आनंदित हो जाती हैं। तन मन नयन जुड़ात देख सुंदर सो शोभा। उस समय उनकी उसकी सुंदरता को देखकर तन मन और आंखें शीतल हो जाती हैं, आनंदित हो जाती हैं। सो को कवि जो छवि कई सके ता छन जमुना नीर की। सो को कवि जो छवि, छवि माने सुंदरता, कवि माने कवि, सो माने सो। उस समय भला ऐसा कौन कवि है, सो को कवि जो छवि कई सके, भला ऐसा कौन कवि है जो उस समय के यमुना नीर की, यमुना के नीले जल की सुंदरता का वर्णन कर सकता है। सो को कवि जो छवि कही सके ता छन जमुना, छन माने छिन, भला उस समय ऐसा कौन कवि है जो यमुना के नीले जल की सुंदरता का वर्णन कर सकता है। मिली अवनी और अंबर रहत छवि इक सी नभ तीर की। उस समय अवनी पृथ्वी, अंबर आकाश, उस समय आकाश और पृथ्वी की सुंदरता दोनों एक समान हो जाती है। उधर चंद्रमा की चांदनी, इधर नीले जल की उज्ज्वलता, यमुना के नीले जल की उज्ज्वलता, और उस समय चंद्रमा की चांदनी, दोनों मिलकर आकाश और पृथ्वी दोनों मिलकर दोनों की सुंदरता एक समान हो जाती है।